अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज चेक कराते हैं आपको अपने कबूतरों की ब्रीडिंग प्रोग्रेस। बहुत सारे पेयर ने अंडे और बच्चे निकाले हैं। एक तो ये पेयर है, एक बच्चे काफ़ी बड़े हो गए, अगला बच्चा बाहर आने वाला है। नए नए बच्चे इधर निकले हुए हैं। इधर भी माशाल्लाह 2 अंडे आ गए हैं, इस साइड भी 2 अंडे आ गए हैं। ये जगह खाली इधर भी नहीं है, इधर कोई नेक्स्टिंग वगैरह हुई पड़ी है। इधर भी 2 अंडे आए पड़े हैं माशाल्लाह। इधर 2 बच्चे निकल आए हैं। एक कबूतरी यहाँ पर बैठी हुई है, इसने भी अंडे वगैरह दिए हैं। खाना पानी खा रहे हैं सर।